हेलो दोस्तो, फास्टेक्स में आपका स्वागत है, दोस्तो आज मैं आपको भारत के सबसे अमीर सिंग्डर्स के बारे में बताने वाला हूँ नमबर दस, बाच्षा, दसवे नमबर पर जगा बनाया है बाच्षा ने, इनका जन 19 नमबर 1985 को हुआ था, इन्होंने अब तक बोल 82 गाने गाये हैं और इनके जादतर गाने सुपर हिट रहे हैं, बाच्षा एक गाने के लिए 20 लाग रुपे चार्ज करते हैं और इनकी 1987 को हुआ था, अरिजीत सिंग ने अपनी मदूरबाद से कुल 162 गाने गाये हैं, अरिजीत सिंग एक सौंग के लिए 15 लाग रुपे की फीज लेते हैं, इनकी नेटवर्ट कुल 52 करोड रुपे है इस लिस्ट में आठवे नंबर पर हैं, इनका जन 11 मार्च 1966 को हुआ था, अपनी करियर में अभी तब कुल 278 गाने गाये हैं, जबकि एक गाने के लिए ये 10 लाग रुपे लेते हैं, अपनी मदूर अवाद से सब को दिवाना बना देने वाले इनका जन 30 जुलाई 1973 को 10 भाचों में 2000 से उपर गाने गा चुके हैं, ये एक गाने के लिए 15 लाग की रकम लेते हैं, सुनु निगम का नेट वर्ट कुल 60 करोड रुपे हैं इनका जन 14 अगस 1983 को हुआ था, सुनीधी चोहन अभी तक 20 भाचों में 2490 गाने गा चुकी हैं, एक गाना गाने के लिए 16 लाग रुपे लेती हैं, सुनीधी चोहन की नेट वर्ट 65 करोड पे है नमबर पांच, मीका सिंग, मशूर सिंगर मीका सिंग ने जगा बनाया है पांच में नमबर पर, इनका जन 10 जून 1977 को हुआ था, मीका सिंग ने अभी तक 278 गाने गाए हैं, और ये एक सौंग के लिए 20 लाग रुपे की फीस लेते हैं, मीका सिंग का नेट वर्ट 95 करोड र नमबर पर हैं, और एक गाना गाने के लिए इने 15 लाग रुपे मिलते हैं, मेहा की नेट वर्ट 98 करोड रुपे है, नमबर तीन, एयार रहमान, तीसरे पायदन पर आते हैं लोग प्रिय सिंगर, एयार रहमान, इनका जन 6 जनवरी 1967 को हुआ था, इन्होंने अभी तक अपन सिंगर्स की लिस्ट में दूसरे नमबर पर हैं, हनी सिंग, इनका जन 15 मार्च 1983 को हुआ था, हनी सिंग ने अपने करियर में कुल 93 सुपर हिट गाने गाये हैं, और ये एक गाना गाने के लिए 22 लाग रुपे का चार्ज लेते हैं, हनी सिंग की नेट वर्ट 180 करोड रुपे नमबर एक, श्रेया गोशाल, भारत की सबसे अमीर सिंगर हैं श्रेया गोशाल, इनका जन 12 मार्च 1984 को हुआ था, श्रेया ने अभी तक 20 से अधिक लेंगोजिस में 2405 गाने गाये हैं, और हिंदी भाशा में इन्होंने 1100 से भी जादा गाने गाये हैं, और ये एक गाना गा के मुझे जरूर बताइए, दोस्तों ऐसी एक और मज़दार वीडियो आपकी स्क्रीन पर आ रही है, उसे भी क्लिक करके देख लिजे, जैन दोस्तों